इसको नहीं फेंकते। गुड मॉर्निंग गाइस एंड वेलकम बैक टू दैट चैनल। मॉर्निंग की शुरुआत हो चुकी है हमारी। नारियल पानी उतर रहे हैं। आप लोग ना तब तक टाइम वेस्ट देखिए, मैं आता हूँ ब्रश करके। तो गाइस आपको एक छोटा सा टाइम लैप्स कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइए। और अभी ना मैं थोड़ा काम करने वाला हूँ लैपटॉप पे। ये देखिए, मेरा जो छोटा भाई है वो गवर्नमेंट एग्ज़ाम की तैयारी करता रहता है, मतलब कज़िन भाई गांव में। तो उसने कहा है कि मेरा फॉर्म फिल कर देना, क्योंकि वहाँ पर अभी इतना इंटरनेट नहीं है, मोबाइल का रहता है और हर किसी के पास लैपटॉप भी नहीं है। तो या तो घर से 2.5 किलोमीटर 3 किलोमीटर दूर जाओ फॉर्म फिल करवाने के लिए, और उससे अच्छा वो मुझे ही बता देते तो मैं यहीं से भर देता हूँ। श्रव्या की ना तबीयत ठीक ही होने में नहीं आ रही। पहले फीवर आ गया था 2-3 दिन पहले, 5 दिन हो गए। फीवर तो ठीक हो गया, लेकिन अभी सर्दी और खांसी हो गई है। अभी उसको फिर से दिखाने जाना पड़ेगा डॉक्टर के पास में। सो गाइस ये देखिए, इसने ना मेरा ट्राइपॉड लिया, कुछ देर खेली और वहाँ यहाँ साइड में गिरा दिया है। मतलब अभी मैं नहा धोकर आ चुका हूँ और ये श्रव्या को हो गई है सर्दी, बहुत ज़्यादा बीमार है वो। ये देखिए बहुत ज़्यादा बीमार है। और ये यहाँ पर इसने गिरा दिया ट्राइपॉड। टूटा तो नहीं है? श्रव्या टूट जाता बाबू, ये क्या करते हो? देखिए गुस्सा आ रही है। इसको नहीं फेंकते। ये ले, नहीं मिलेगा तेरे को, अब कुछ भी नहीं मिलेगा। अब इसका कंफर्म नहीं है कि कल जाएगी या नहीं जाएगी। आप क्या ढूंढ रहे हो? ये पहले तो गिरा दिया, अब उठा रही है। वो गिराते नहीं है ऐसे, दीदी ने दिया था ना। ये देखो छोड़। अब नहीं उठाऊंगा मैं। हट, तो बार बार गिरा रही है, बार बार उठा रही है। सो जाओ, चलो सदा सो जाओ। तेरे को स्टीम लेनी है क्या? स्टीम लेगी? इसको मैं देखता हूँ, स्टीम दिलवा देता हूँ, क्योंकि सर्दी ज़्यादा है और थोड़ी बहुत खांसी है। खांसी में तो आराम है, सुबह ही हुई थी थोड़ी खांसी थी, लेकिन अभी आराम है। और सर्दी में भी है थोड़ा बहुत। तो चलिए, मतलब 8-10 दिन हो गए बेचारी ठीक ही नहीं होने वाली, कभी कुछ कभी कुछ। पहले 3-4 दिन बुखार रहा था, फिर अभी सर्दी खांसी हो गई, सर्दी खांसी हो गई। नीचे उतरना है क्या? लग जाएगी तेरे। नहीं, ऊपर ही रह, ऊपर ही रहो, ऊपर ही रहो। मारेंगे सब लोग, मारेंगे। बोले श्रव्या गंदी है, किसी की बात नहीं सुनती है। टीथ आ गए, टीथ दिखाओ, टीथ। अब इसकी नज़र ना माइक पर है कि मैं इस माइक को किसी ना किसी तरीके से हासिल कर लूँ। अगर मैं इसको यहाँ बिठा लें तो डेफिनेटली माइक को खींचेगी ये और मुझे ब्लॉगिंग करने नहीं देगी। ये लेना अपने चॉकलेट, लो चॉकलेट खानी है। खुशी देगा, खुशी खानी है चॉकलेट। श्रव्या देखो कितना ताकत लगा रही है।
अच्छा निकालो, ले लो, खा लो, खा लो, खा लो, खा लो। नहीं आप तुम ही खा लो, पूरी पूरी खा लो, पूरी खा लो। मेरा बच्चा आधा तोड़ के दे रही थी मुझे कि पापा आप भी खा लो, है ना। तो चले गाइस, मिलते हैं थोड़ी देर में। अभी हेलो गाइस, और अभी शाम के ना 6 बज चुके हैं और श्रव्य की तबीयत थोड़ी बहुत ठीक है मॉर्निंग के हिसाब से, और उसको फीवर उसका चला गया, तब उसको सर्दी और खांसी हो गई है। मुझे भी सर्दी जैसे फील हो रहा है और सर दर्द एकदम खतरनाक हो रहा है। तो इसलिए मैंने ये बनाया है, ये है काढ़ा। इसमें पता है क्या है, इसमें है प्योर गिलो, नीम, अदरक, काली मिर्च, लौंग। इन सबको मैंने अच्छे से कूट लिया था, कुटाई कर दी थी सबकी मैंने रख दिया था। तो उन सबको अच्छे से कूट लिया, तो मतलब ये मजबूत कड़वा होने वाला है। कितना कड़वा है मैं आप लोगों को बताऊंगा। हो गया, मैं काफ़ी टाइम से रखा है ना, तो नीचे जो भी पार्टिकल्स है वो सेटल हो गए थे, मतलब नीचे बैठ गया था, और ऊपर इतना ज़्यादा टेस्ट था नहीं। और जैसे लास्ट जो इसका ड्रिंक वो लिया है, लास्ट जो क्या बोलते हैं उसको, बाइट तो यार मतलब कुछ खाते हैं उसका बाइट रहता है ना, जो भी है आखिरी का जो बचा हुआ मैंने पिया है ना, तो उसमें सब कुछ था। तो ठीक है, सो गाइस, अभी मैं बताऊं आपको, मॉर्निंग के 7:17 हो रहे हैं। सिर्फ रात को मैंने व्लॉग एंड नहीं किया था और ना ही मैं एडिटिंग कर पाया था। हुआ ऐसा था कि मेरा मतलब दोपहर से तबीयत थोड़ी ख़राब होने लगी, सर दर्द और वोमिटिंग जैसा हो रहा था मुझे। तो बहुत ज़्यादा ऐसा मतलब अंदर से ऐसी फील आ रही थी, मतलब इससे अच्छा तो यहाँ से गला ही काट दो, मतलब ना ये रहेगा ना दर्द रहेगा। मतलब काफ़ी भयंकर वाला दर्द हो रहा था सर में, और वोमिटिंग भी आ रही थी। तो वोमिटिंग तो मुझे हो गई थी, उसके बाद थोड़ा बहुत आराम मिला, लेकिन फिर भी दर्द हो रहा था। मैं इस ब्लॉग को एंड करता हूँ। अगर वीडियो थोड़ी बहुत भी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, और चैनल को सब्सक्राइब करते हुए और नोटिफिकेशन वाली बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि मेरा नेक्स्ट व्लॉग आप तक बिना किसी रुकावट के पहुंच जाए। थैंक यू।